ਹੈਗਾ ਬੋਲ ਹਾਂਜੀ ਮੇਰੀ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਹਰਮਨ ਪਿਆਰੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਸਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕੰਪਨੀ 'ਚ ਗੁੜਗਾਉਂ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇਹ ਫੀਲ ਹੋਇਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲਈ ਕਮਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਸੁਸਾਇਟੀ ਲਈ ਕੀ ਕੰਟਰੀਬਿਊਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਫੈਸਲਾ ਲਿੱਤਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਸਰਕਾਰ 'ਚ ਐਂਟਰ ਹੜਨਾ ਪੈਂਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਬਲਿਕ ਸਰਵਿਸ ਕਰ ਸਕੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਸੁਪਨਾ ਬਣਾਇਆ ਵੀ IAS PCS ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਗੌਰਮੈਂਟ 'ਚ ਕੋਈ ਵਧੀਆ ਆਫਿਸਰ ਲੱਗਣਾ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੁਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਗਿਵ ਬੈਕ ਕਰ ਸਕੀਏ ਅਤੇ ਇੱਕ ਲਾਰਜਰ ਕੌਜ਼ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕੀਏ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਭਰਤੀ ਹੁਣ ਨੈਬ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜੋ ਬੋਰਡ ਹੈ PPSC ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਟਰਾਂਸਪੇਰੈਂਟ ਹੈ ਅਤੇ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਟਰਾਂਸਪੇਰੈਂਟ ਬੋਰਡ ਹੈ ਨਹੀਂ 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 ਹੁਣ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਹੀ ਪੰਗਾ ਪਿਆ ਸੀ ਸਰ ਬਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਰਾਂਸਪੇਰੈਂਟ 'ਚ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਦੇ ਤਿੰਨ ਚੁਣੇ ਗਏ ਸੀ ਕਿਵੇਂ ਗਿਆ ਸੀ ਪੇਪਰ ਪਤਾ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਜਿਹੜਾ ਪੇਪਰ ਲੀਕ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿਵੇਂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸਰ ਪੈਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਾਈਫਾਈ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਸਕੈਨ ਐਂ ਸਕੈਨ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਭੇਜਤਾ ਬਾਹਰ ਲਿਆਉਣੇ ਅੰਦਰ ਭੇਜਤਾ ਅਤੇ ਲਿਖਤਾ ਇੱਕੋ ਪਿੰਡ ਦੇ ਪਾਤੜਾਂ ਅਤੇ ਮੂਨਕ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਹੋਵੋਗੇ ਸਾਨੂੰ ਕੈਂਸਲ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਮੁੰਡੇ ਨਹੀਂ ਇੱਦਾਂ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਕੈਂਸਲ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਕੈਂਸਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਵੀ ਪੇਪਰ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਲੈਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਨਕਲ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਹੀ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਸਰ ਇਹੀ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੈਂਸਲ ਕਰਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਮੈਰਿਟ ਨਾਲ ਪੇਪਰ ਟ੍ਰਾਂਸਪੇਰੈਂਟਲੀ ਇਹ ਵੀ ਦਿਖਾਇਆ ਵੀ ਪੇਪਰ ਸਾਡਾ ਲੀਕ ਹੋਇਆ ਤੇ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਪੇਪਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅਸਾਂ CCTV ਕੈਮਰੇ ਜੇ ਉਹ ਸਭ ਲਾਤਾ ਹੁਣ ਪੇਪਰ ਲੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਕੋਈ ਦੇਖੋ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ ਪੇਪਰ ਲੀਕ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਸਵੇਰੇ 4 ਵਜੇ ਉੱਠ ਕੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਾਤ ਦੇ 12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਕਿਤਾਬ 'ਚੋਂ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਲੱਭ ਜੂਗੀ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਲੱਭ ਜੂਗੀ ਅਚਾਨਕ ਬਿਨਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ 1 ਘੰਟਾ ਪਹਿਲਾਂ ਪੇਪਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉਹਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਜੀ ਉਹ ਨੰਬਰ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵੱਧ ਆ ਗਏ ਇਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪੇਪਰ ਹੀ ਨਾ ਲਓ ਫਿਰ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਉਹਦੇ ਸੁਪਨੇ ਉਹਨੂੰ ਸੁਪਨੇ ਬੁਣਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੀ ਨਾ ਦਿਓ ਫਿਰ ਹੁਣ ਸੁਪਨੇ ਬੁਣ ਕੇ ਐਡੇ ਤਾਂ ਚਾੜ ਕੇ ਮਤਲਬ ਕੋਠੇ ਚਾੜ ਕੇ ਪੌੜੀ ਖਿੱਚਣ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੈ ਸੋ ਪੇਪਰ ਲੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਔਰ ਜੇ ਪੇਪਰ ਲੀਕ ਹੋਇਆ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬਚੂਗਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਡੀ ਪੋਲਿਸੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਸਰ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਪੋਲਿਸੀ ਦਾ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਯੂਥ ਵੱਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨੋ ਕਰਪਸ਼ਨ ਜ਼ੀਰੋ ਟੋਲਰੈਂਸ ਟੂ ਕਰਪਸ਼ਨ ਦੀ ਪੋਲਿਸੀ ਅਪਣਾਈ ਅਤੇ 1 ਸਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ PPSC ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਇਹ ਪੇਪਰ ਕਰਵਾਇਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹੀ ਰਿਫੋਰਮਸ PPSC 'ਚ ਹੋਰ ਰਿਫੋਰਮਸ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿਣ ਅਤੇ PPSC ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਟੋਪ ਮੋਸਟ ਕਮਿਸ਼ਨ ਬਣੇ ਬਿਲਕੁਲ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਬਿਲਕੁਲ ਬਣਾ ਹੈਲੋ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ ਇੱਕੋ ਲਾਈਨ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਵੇ ਹਾਂਜੀ ਗੁੱਡ ਆਫਟਰਨੂਨ ਸਰ ਜੀ ਗੁੱਡ ਆਫਟਰਨੂਨ ਮੈਂ ਆ ਸੁਣ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਔਰ ਮੇਰੀ ਪੂਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੀ ਕੀ ਕਹਿ ਸਰ ਨਮਸਤੇ ਸਰ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਸਰ ਆ ਸੁਣ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਪੂਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਜੋ ਸੁਣ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਨਾ ਬੋਲ ਸਕਦੀ ਤੇ ਇਹਨੂੰ 7 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੀ ਸੀ ਪੋਸਟਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਵੀ ਸੀ ਪਰ ਕਦੇ ਹੀਅਰਿੰਗ ਅਪੀਅਰਮੈਂਟ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਅੱਛਾ ਤੇ 7 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੀ ਸੀ ਪਰ ਐਤਕੀ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਆ ਜੋਬ ਮਿਲੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮਿਲੀ ਵੀ ਇਕੱਠੀ ਦੋ ਇੱਕ ਕਲਰਕ 'ਚ ਇੱਕ ਕਲਰਕਮ ਡੇਟਾ ਐਂਟਰੀ 'ਚ ਨਾ ਹੀ ਹੈਂਡੀਕੈਪ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਕੋਚਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਆ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਾਵਾਂਗੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਹਨੇ ਖੁਦ ਆਪਣੇ ਆਪ ਘਰ ਬੈਠ ਕੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਜਿੰਨਾ ਹੋਇਆ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਫਸਟ ਜੋਬ ਆਉਂਦੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਵਾਹ ਦੱਸ ਕੀ ਪਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿਆ ਪਤਾ ਕਿਸ ਬੇਸ ਮੇ ਨਾਰਾਇਣ ਮਿਲ ਜਾਏ ਕੀ ਪਤਾ ਰੱਬ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ 'ਚ ਫਿਰਦਾ ਟੈਸਟ ਹੀ ਲੈਂਦਾ ਹੋਵੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ਾਇਦ ਵੀ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਂਭਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਦਿਲ ਨਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਲਾਈ ਸੀ ਕੁਝ ਧੜਕਦਾ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਜਾਂ ਆਪਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੋ ਗਏ ਬਸ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ ਸਰ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਗੁਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਹੈ ਮੈਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਕਚਰਰ ਦੀ ਪੋਸਟ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਹੁਣ ਸਰ ਮੇਰੀ ਪੋਸਟਿੰਗ ਹੈ ਉਹ ਨੈਬ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਦੇ ਵਜੋਂ ਅਪੁਆਇੰਟਮੈਂਟ ਹੋਈ ਹੈ
तो सब तो पहला सर मैं आप जी का आप जी सरकार का बहुत थैंक्स करना चाहना क्योंकि ट्रांसपेरेंट सिस्टम से बहुत जीरो टॉलरेंस टू करप्शन करके अज मेरी जी इलेक्शन है वह नैब तहसीलदार के वजों हुई है क्योंकि लास्ट टाइम मेरा नहीं हो पाया क्योंकि उस टाइम सर लीक हो गए इस पेपर पेपर लीक कैंसल हो गया जी हाँ कैंसल हो गए सर बिल्कुल मैं कहना मैं ओदे वास्ते सर बहुत ज़्यादा थैंक यू सर आप जी का आप दे मंत्रिमंडल का तो इस दे नाल ही सर मैं एजुकेशन डिपार्टमेंट के आप जी वालों तो मानयोग साढ़े सिक्ख्या मंत्री वालों बहुत ज़्यादा जेडे इनिशिएटिव लए गए ने स्कूल ऑफ एमिनेंस सर प्रोजैक्ट बहुत ही कमेंडेबल इनिशिएटिव है सर तो इस दे नाल ही सर एक होर गल कि स्कूल के जेडे सिक्योरिटी गार्ड भेजे ने सर कैंप्स मैनेजर लाए ने तो चौकीदार सानू प्रोवाइड कराए ने उहदे सर साडा काम बहुत सौखा हो गया उहदे वास्ते सर थैंक यू सो मच थैंक यू मैं सर लैक्चरर की पोस्ट पर हाँ सर हूँ इंग्लिश लैक्चरर की पोस्ट पर सर हाँ जी थैंक यू सर ऑल द बेस्ट गुड लक सत श्री अकाल सर सर मैं एक्सर सुमेन कोटे दे विच हेड वॉचमैन सिलेक्ट होया मेरा नाम हाँ आ रही है भाई थोड़ा नेड़े कर लो भाई सर मेरा नाम जगसीर सिंह पिंड संघेड़ा जिला बरनाले तो बिलोंग करता सर किहड़ा पिंड संघेड़ा पिंड सर संघेड़ा जी सर गुरु गोबिंद सिंह कॉलेज संघेड़ा जी सर तो मैं एक्सर सुमेन कोटे दे विच सर सिलेक्ट होया एज ए हेड वॉचमैन सर 30 साल सर मैं भारतीय फौज की सेवा की है अच्छा 51 साल तो बाद मेरी उम्र है सर अच्छा मैं भी सर इन बच्चों के नाल कंपीटीशन करके मैं सिर्फ उम्र का रिलैक्सेशन मिले बाकी कुछ नहीं सर असी तीन बच्चे सिलेक्ट हो जी हेड वॉचमैन सर उम्र का रिलैक्सेशन देता से अपन ने हाँ सर सिर्फ उम्र बाकी इन्होंने नाल पढ़ाई की है सिलेक्ट हो बहुत सारे नारे लाने ओवरेज हो गए जी सर असी कट ले यार नारे तो कट्टो इन्हों के कट्टो कट बेचारे टैंकिया से बैठे धरने लाने ओवरेज हो गए जी सर ओवरेज हो गए असी वो उम्र का रिलैक्सेशन दे रहे हैं मतलब मेरे को मैं अपनी स्पीच दसूंगा गल नोट कर सर एक्सर सर्वमैन कोटे के तीन बच्चे तीन कैंडीडेट हैं सर मैं थोड़ा बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता मेहरबानी जी हाँ जी सल्यूट है जी जी सर देश में तुम सेवा करके जो कोई एक्सट्रा ऑर्डनरी गल है तो ठीक है तो फिर मैं नहीं तो मैं बोल कोई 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 यह जी गल है कोई जी इन्ह तो बिना होगी हो मैं सत श्री अकाल सर जी मैं लीगल क्लर्क सिलेक्ट होया इतने मैं पहला 2 साल इतने ही जॉब की है डिपार्टमेंट ऑफ लोकल गवर्नमेंट जी तो मैं डिपार्टमेंट ऑफ लोकल गवर्नमेंट का भी थैंक यू करना चाहता सर बस थैंक यू आओ कुड़ी आओ कुड़ी हाँ नहीं आओ कुड़ी है एक मिनट कोई अच्छा मैं फोटो कर दा बेटा फिर फोटो कर एक मिनट उन्होंने बोल इधर मैं एक ड्राफ्टमैन कैंडिडेट सिलेक्ट हुई सर सर लास्ट मेरे 2020 डिग्री कंप्लीट हुई थी बीटेक बट सर उस तो बाद 2021 पोस्ट आई है उदो मेरी इन्नी तैयारी नहीं हो पाई क्योंकि उस टाइम सरकार दी भी एंड मतलब होने वाला सीगा बट मैं डिसअपॉइंट हो चुकी बढ़िया बढ़िया सच बोली चल सर मैं हां कहंदी सरकार दा एंड होने वाला ही सी उदो सर मैं उदो पेपर दित्ता सी मेरा नहीं हो पाया मैं मतलब डिसअपॉइंट सर पेपर दा भी एंड हो गया ना सर क्लियर नहीं हो पाया मैं डिसअपॉइंट हो चुकी थी कि लास्ट च सरकारा मतलब पोस्टा कट दियां ने कुछ बच्चे लग जंदे ने कुछ सिफारिश लास्ट च कटदे आखरी साल च सिफारिशी हुंदे ने कुछ मतलब किवें भी ओ जो बच्चे लगना चाहंदे ओ रह जंदे ने कितना किते बट ओदो ही मैनूं थोड़े टाइम बाद थोड़े मतलब सरकार वल्लों जदों नोटिफिकेशन आया तां मैं खुश सी सर बहुत मेहनत कीती अज मैं इत्थे आ ते तां थोड़ा बहुत बहुत धन्नवाद करना चाहनी आ सर अगे भी जो भी मेहनत करदे ने उहनां नूं डिसअपॉइंट होण दी लोड़ नहीं हैगी क्योंकि सर दे हुंदे तुहानूं कोई टेंशन लैण दी लोड़ नहीं हैगी बार बार मौके मिलदे रहणगे थैंक यू सर रामपुर गनोटा बहुत बैकवर्ड पछड़िया होया इलाका जिथे 10वीं दे स्कूल वास्ते भी 10-10 किलोमीटर जाना पैंदा सर प्लीज़ रिक्वेस्ट ही आ जी सर मेरा ते मेरे घर दा दा सर बहुत सुपना सी भी थोड़े नाल फोटो होवे प्लीज़ ओ करा लूंगा मैं करा ओ पिछे एक कुड़ी ही बोलना चल मेरा नाम निशा मैं हुशियारपुर डिस्ट्रिक्ट तो हां
मैं ये कहना चाहती हाँ कि जो गल उन्होंने बोली है मैं भी यही कहना चाहती हाँ कि मेरा दो थां सिलेक्शन हुई है पंजाब पुलिस हैड कॉन्सटेबल दे विच के दे विच तो मैं प्रैगनेंसी करके 200-250 किलोमीटर चल के आई हूँ मैं तुहाडे तो ही लैटर लैके जाना जाती बस तंदुरुस्तियाँ पा सके परमात्मा जाती बस थैंक यू पिछे ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ ਐਂਡ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਨਾ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਬੋਲਣ ਲੱਗ ਗਏ ਨਾ ਚਾਕਾ ਖੁੱਲ ਗਿਆ ਵੀ ਬੋਲ ਲਈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਡਰਦੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਪੁਲਿਸ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਦਿਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਹਿਤੀ ਆਈ ਸੀ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਸਰ ਮੈਂ ਸਪੋਰਟਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ 'ਚ ਸਿਲੈਕਟ ਹੋਈ ਹਾਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਕਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਸਰ ਬਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਮੁਕਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਬਾਮ ਬਾਲੀਵਾਲ ਖੇਡਦੇ ਮੁੰਡੇ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਦੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਨੈੱਟ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹਾਂਜੀ ਜਗਦੇਵ ਬਾਮ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਵੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਅਤੇ ਸਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਟਾਈਮ ਇੰਨਾ ਫਾਸਟ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੋਇਆ 4 ਮੰਥ ਜੀ ਪੇਪਰ 4 ਮੰਥ ਜੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਐਂਡ ਹੁਣ ਜੁਆਇਨ ਅਤੇ ਅੱਜ ਫਿਰ ਜਲੇਬੀਆਂ ਦਾ ਕੜਾਹੀ ਹਾਂਜੀ ਪਹੁੰਚੋਗੇ ਉਹ ਤੱਕ ਮੈਂ ਤਾਂ ਵਿਹਲਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੁਣ 5 ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ ਵਿਹਲਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਅਤੇ ਘਰੇ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਕੜਾਹੀ ਚੜਾਓ ਹਾਂਜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਚੜਾਵਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਚੜਾ ਲਓ ਕੋਈ ਗੱਲ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਆਈਆਂ ਤੰਦਰੁਸਤੀਆਂ ਬਖਸ਼ੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਰੱਬ ਮਿਹਰ ਕਰੇ ਮਿਹਰ ਕਰੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਬਗੀਚੇ ਦੇ ਬਾਗਬਾਨ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਨ ਉਸ ਬਗੀਚੇ ਦੇ ਰੁੱਖ ਸਾਡੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਸਾਥੀ ਸ਼੍ਰੀ ਬ੍ਰਹਮ ਸ਼ੰਕਰ ਜਿੰਪਾ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਜੋਤ ਬੈਂਸ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਭਜਨ ETO ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਸਾਥੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਆਪਣੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਭਰਿਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਬਣਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਮਾਣਯੋਗ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਨ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਸੁਪਨਾ ਸੰਜੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇਸ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਰੰਗਲਾ ਪੰਜਾਬ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਉਸ ਕਾਰਵਾਂ ਦੇ ਆਪਾਂ ਮੈਂਬਰ ਬਣਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਬੜਾ ਸੁੰਦਰ ਮੈਂ ਅਕੇਲਾ ਹੀ ਚਲਾ ਥਾ ਮੈਂ ਅਕੇਲਾ ਹੀ ਚਲਾ ਥਾ ਰਾਹ ਮੰਜ਼ਿਲ ਪਰ ਮਗਰ ਲੋਕ ਜੁੜਤੇ ਗਏ ਔਰ ਕਾਰਵਾਂ ਬਣਤਾ ਗਿਆ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਉਸ ਕਾਰਵਾਂ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੀ ਦੇਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਭਰੇ ਨਿਯੁਕਤੀ ਪੱਤਰ ਮਿਲਣੇ ਹਨ ਦੇਖੋ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰਿਓ ਇਹ ਜੋ ਸੁਪਨਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਾਮੁਮਕਿਨ ਹੈ ਯਾਰੋ ਸੋਚ ਕੇ ਵੇਖੋ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪਹਾੜ ਚੁੱਕਿਆ ਪਹਾੜ ਕੋਈ ਚੁੱਕ ਸਕਦਾ ਕਦੇ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੈ ਨਾ ਪਰ ਹਨੂੰਮਾਨ ਜੀ ਨੇ ਪਹਾੜ ਵੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਲਿਆ ਕੇ ਰੱਖਤਾ ਉਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਜੋ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰੀ ਅਤੇ ਨਸ਼ੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਨਾਮੁਮਕਿਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣੀ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਈਏ ਤੇ ਆਪਾਂ ਖਤਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੰਮ ਕੋਈ ਨਾ ਔਖਾ ਜਹਾਨ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕੋਈ ਨਾ ਔਖਾ ਜਹਾਨ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦਾ ਸਿਰਫ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਔਖਾ ਹੋਵੇ ਹੌਸਲਾ ਤਾਂ ਚੱਕ ਪਹਾੜ ਦੇਈਏ ਬਿਨਾਂ ਹੌਸਲੇ ਚੱਕਣਾ ਖੰਭ ਔਖਾ ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇੱਕ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸਮੱਸਿਆ ਜੋ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰੀ ਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਮੈਂ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਦੇਖੋ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰਿਓ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਤਾਂ ਜੀ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਸਕਦਾ ਹਿੱਕ ਠੋਕ ਕੇ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਰਿਸ਼ਵਤ ਤੋਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇਸ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹਾਂ ਸਰ ਮੈਂ ਨਾਇਬ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਨਿਯੁਕਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ ਅਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਹ ਗਵਾਹੀ ਭਰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬਿਨਾਂ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਤੋਂ ਅਤੇ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਪੈਸੇ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਜੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਨਾ ਅਤੇ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਕੰਮ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਤਾਂ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਅਫਸਰ ਚੰਗਾ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਯਾਰ ਅਤੇ ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਭਲਾ ਹੋ ਜਾਏ ਅਰਦਾਸ ਕਰਕੇ ਤੁਰਦਾ ਕਈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਵੀ ਸੁੱਕ ਕੇ ਤੁਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰਿਓ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਬੈਠੋਗੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਸ ਇਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇਸ ਜੋ ਜੌਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਬੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਆਸਾਂ ਸਾਨੂੰ ਉਡੀਕ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਅਸੀਸਾਂ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਸਾਡੇ ਧੁਰ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਨਾਲ ਹੀ ਮਿੱਤਰੋ
एक चीज मैं तुहानू दसदा सर, कुछ मैं लाइना बोलनिया चाहवागा भ्रिष्टाचारी बारे, भावें के देखो मित्र प्यारियो भ्रिष्टाचारी का राह बड़ा अट्रैक्टिव है, ईमानदारी का बड़ा औखा है, पर भ्रिष्टाचारियों का जो हाल है ना वो सुनो मेरे प्यारियो, शिकव शुकर करीदा शिकवे ना करिए, शुकर करीदा शिकवे ना करिए, पैसे पिछे गहने ना जमीर धरीए। हुण भ्रिष्टाचारी पता की करदे आ, वो कहिंदे जिन्ना दिता थोड़ा, वो कदे थकदे नहीं बंदे यारो जेबां भर दे, ते जे जिन्ना रब दिता है जे इन्ना भी ना दिंदा फिर की करदे। इहो जे बंदे जिहड़े ने वो सोचते हैं कि यार सानू होर मिल जाए, पर परंतु ये देखो रोटी तक रिक्शे वाला है ना वह भी खा के सौंदा चंगी, ठीक है, आपां नूं तां परमात्मा ने अवसर बनाता। सो आओ आपां अज शब्द लईए कि भ्रिष्टाचारी तो मुक्त पंजाब बनावांगे। और सब तो वड्डी गल है सरदार भगत सिंह दे सुपनिआं दा पंजाब बनावांगे। इस धरती दे उत्ते बड़े बड़े सूरमे बहादुर भगत ते पीर वली होए ने, श्री गुरु नानक देव जी महाराज, मैं माफ़ी चाहुंदा दस पातशाही दे नाम लवांगा सर, श्री गुरु नानक देव जी महाराज, श्री गुरु अंगद देव जी महाराज, श्री गुरु अमरदास साहब जी महाराज, श्री गुरु रामदास साहब जी महाराज, श्री गुरु अर्जन देव साहब जी महाराज, श्री गुरु हरगोबिंद साहब जी महाराज, श्री गुरु हर राय साहब जी महाराज, श्री गुरु हरकृष्ण साहब जी महाराज, श्री गुरु तेग बहादुर साहब जी महाराज, श्री गुरु गोबिंद सिंह साहब जी महाराज कलगियां वाले शहनशाह अते जुगो जुग अटल धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज। ये सारे आपां नूं इक्को ही उपदेश दिंदे ने कि हक सच ते चलना है। फरमाउंदे ने सतगुरु हक पराया नानका उस सूअर उस गाए, हक पराया नानका उस सूअर उस गाए, इहदा मतलब की है, हिंदुआं दे लई गऊ बहुत पूजनिक, माँ वांगू पूजदे हां आपां सारे सिख भी पूजदे हां, और मुसलमानां दे लई जो सूअर है वह बहुत ही भिट्टिया होया जानवर मन्निया जांदा है। देखो जो हक पराया खांदा ना वह इउं समझ लो कि मैं गऊ खा ली ते जां सूअर खा लिया। सो ये तुसीं देखना कि आपां की करना, आपां ये ध्यान रखना कि बस सरदार भगत सिंह जी दे सुपनिआं दा आपां पंजाब बनावांगे जी। पूरे दोवें हथ खड़े करके जे मेरे नाल सहमत हो तो एक बार भगत सिंह का नारा बुलंद करो, इनकलाब इनकलाब। सर जी असीं तह दिल नूं तुहाडा साथ देंगे जी, रंगला पंजाब बनावांगे आपां, जिथे सेवा की लोड़ हुई हाजिर हैं जी। सर बहुत बहुत आप जी का धन्यवाद। अंत में मैं श्री मुक्तसर साहब तो आया जी, श्री मुक्तसर साहब तो कलगियां वाले पातशाह जी की फतेह प्रवान करो, कलगियां वाले सतगुरु धन धन श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज साहब ए कमाल, उन्हां दी फतेह सारे गज के बुलाउणा जी। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। बहुत बहुत शुक्रिया जी। हुण असीं सतकार साहिब अज दे मुख मेहमान साहब नूं बेनती करदे हां कि उह अपने विचार साडे नाल सांझे करन, नव नियुक्त नौजवानां नूं आशीर्वाद देण। हैलो, मैनू नहीं लगता कि मैनू हुण बोलण दी कोई लोड़ है, क्योंकि जो तुसीं दिल दे वलवले सांझे कीते, कई बारी लीडर स्क्रिप्टड हो जांदे आ, वो अपनी स्क्रिप्ट लिख के लिआउंदे आ, अज मैं आ बोलूँ। खैर मैं तां नहीं हैगा इदां दा, मैं तां माहौल मुताबक बोलदा। कल रात मैं पंजाब पुलिस दे एक प्रोग्राम सी, मैं उत्थे बोल रहा सी, अज मैं तुहाडे कोल आ, मैं दिलों बोलदा, और जो बात दिल से निकलती है वो असर रखती है। स्क्रिप्ट लिखण दी लोड़ नहीं पैंदी, स्क्रिप्ट वो लिखदे ने जिन्ना ने झूठ बोलना होवे। सच बोलण दा इक्को ही फायदा है, उहनूं इक वारी बोल के दुबारा याद नहीं रखना पैंदा, झूठ बोल के याद रखना पैंदा पिछली बार की कह के गए सी इहनां नूं। सो मुंडे कुड़ियां पंजाब दे, साडे धीआं पुत अज नौकरियां ते लगे ने, अज नायब तहसीलदार बने ने, अज SDO लगे ने, अज हैड ड्राफ्टसमैन बने ने, नौकरियां मिलियां ने, घरें खुशियां होणगियां, जाके होर ज़्यादा होणगियां। इसे काम वास्ते आही सुपना मैं संजोया सी कि मेरे धीआं पुत्तां नूं इत्थे नौकरी क्यों नहीं मिलती। असीं गुरु नानक देव की धरती, गुरु शहीद भगत सिंह होर जी की धरती, असीं साडे पीरां फकीरां शायरां की धरती छड्ड के भज्जी क्यों जाने हां।
धरती का तो कोई कसूर नहीं है ना, धरती तो 150 मन दाने पैदा कर रही है साल च, 90 मन झोना 60 मन कणक, धरती का कोई कसूर नहीं। पर कौम भी मेहनती है, ये भी नहीं है कि साड़ी मेहनत च कोई कमी आ गई। सिस्टम सिस्टम तो भज रहे असल च, जदों तुहानू एक खजाना मंत्री 9.5 साल यही कही जावे खजाना खाली खजाना खाली, फिर थोड़ा कि मैं भी जे हुंदा उस वेले बेरोजगारां दी लिस्ट च, मैं भी कहिंदा यार जदों वित्त मंत्री कही जांदा खजाना खाली, चलो फिर किते होर देखदे आं जिंदगी दे कोई आरे टारे होर लाउने आं। खजाना नहीं खाली सी असल च, असीं आके खजाना देखिया, मेरे अफसर बैठे सारे खजाने नाल संबंधित ने, सारे रेवेन्यू मिनिस्टर ने, खजाना नहीं खाली सी, नीयत खाली सी, पैसे लोगों नू वंडने नहीं आते, सिर्फ अपने परिवारों ही वंडने आते, बस चाचियां भतीजियां सालियां जीजियां, बस इदू बिना गल ही खत्म। जित जाते अपने कोई राह नहीं सी, कुंडा ला के बह जाते, अगली बार आप कहें बड़े माड़े निकले बई ऐतक दूजे मौका देवे, वो जित जाते कुंडा ला के बह जाते, की करते फिर आप, कोई तीजे आए बिचों को एक सतौज पिंड चो एक जवाक जहा निकलिया मुंडा, पहला 17 साल दिन स्टार बनाता कॉमेडी का, उस तो बाद फिर सीधे ही पार्लीमेंट 2 बारी, उस तो बाद सीधे ही मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री की होंगे, मुख्यमंत्री की होंगे, मुख्यमंत्री बैठन वाला वह नहीं होंगे, मुख्यमंत्री वह होंगे जिहड़ा कुर्सी ते कदे बैठे ना, पंजाब दे लोकां दी सेवा करी जावे कुर्सी ते ना बैठे, कुर्सी तो खाली रहनी चाहिए है, उन्हूं लोकां च होना चाहिए। मैं थोनू कल दी एक गल दस, कल रात एक प्रोग्राम सीगा जलंधर PAP च, कलाकार एसोसीएशन वालों पंजाब पुलिस वास्ते एक प्रोग्राम किया सी, पंजाब पुलिस दे सारे मुलाजम सी उत्थे जो उन्होंने परिवार से, चंडीगढ़ च मीह पै रहा सी सवेर तो 11 बजे, मैं सैक्रटेरिएट बैठा सी अपने दफ्तर च कम कार कर रहा सी, कुछ अफसर आए सर बहुत ज़्यादा मीह पै रहा, बिजली कड़क रही है, हैलीकॉप्टर तो उड़ना नहीं, प्रोग्राम कैंसल कर देना चाहिए अज रात वाला, उत्थे टेंट नहीं लग्या होया। मैं क्या भी बिल्कुल नहीं कैंसल करना, पायलट नू पुछ लो जे उड़ सकदा तो जावांगे, हाँ जे कैंसल करना पे उत्थे जाके कर देंगे ना, इत्थों क्यों कर दें आपां, उत्थे जाके देख लांगे की माहौल है, यकीन करो हैलीकॉप्टर राही कुराली चमकौर साहब टप्पे से, अजे ओडा वोडा सूरज निकलिया पिया सीगा, उत्थे उतर गए, रात बहुत सोहना प्रोग्राम हो गया। तो अज मैं सवेरे सारे अफसर बुलाए जलंधर, मैं क्या भी कल आ हो गया सीगा इदा फैसला होने लगे सी, तुहाडा तुसी की ये चो कढ़दे हो, इहदा की हाल मतलब तुहाडा की राय है इहदे बारे, कोई कहिंदा जी वैदर फॉरकास्ट, कोई कहिंदा जी गूगल ते देख पता लग गया सीगा के आए, कोई कहिंदा जी weather.com फलाना दे, कोई कहिंदा जी शायद उन्होंने उही देख लिया होना। मैं क्या असल च ये नहीं, असल च मैं क्या अज तो मैं तो पहला तो ही ये यकीन करदा, पर कल मेरा यकीन इस गल ते पुख्ता हो गया कि हुण अगे तो भी मैं क्या नोट कर लो सारे अफसरां नूं, मैं हुण भी कहना चाहुंदा चंडीगढ़ च बह के जिहड़े फैसले ले जांदे ने वो सारे फैसले पंजाब च लागू नहीं होंदे। चंडीगढ़ का बदल हो रहा है जी, चंडीगढ़ का सूरज ही हो रहा है जी, चंडीगढ़ तो हड़ ही नहीं आते, हड़ तो सरदूलगढ़ आते, जे चंडीगढ़ देख देख के फैसले ले जावे लोगों च नहीं जा सकते, फिर पहला वाले की करते सी चंडीगढ़ मीह पैंदा सी आपदा कैंसल, यदा मतलब पंजाब च ही पै रहा होगा, नहीं चंडीगढ़ के दफ्तर च बह के लए हुए सारे फैसले पंजाब ले सही नहीं हो सकते, पंजाब जाके देखो लोगों जाके देखो।
सो मैं चंगा लगे अज पिंडा दियाँ धियाँ साड़ियाँ भैन पिंडा दे मुंडे साडे गभरू जवान वधिया नौकरियां ते लगे ने मैनू दस्या साडे एजुकेशन मिनिस्टर ने बीरो के पिंड है मानसा जिले साडे पिंड दे नेड़े है उत्थों दा एक मुंडा कनेडा चला गया जी स्टडी वीजे ते जनवरी 2023 च उन्होंने वेटिंग लिस्ट तों हुण छड़ के आ गया टीचर बनया जी कनेडा चला गया सीगा स्टडी वीजे ते तो जो उन्होंने नौकरी मिल गई तो उतों कनेडा छड़ के इतने वापस आ गया। एक गल मैं कही सी पहला भी कि रिवर्स माइग्रेशन शुरू होगी विरोधी पार्टियां मजाक उड़ाउंदियां सी लै क्योंकि उन्होंने तो कदे काम किया नहीं ना जी उन्होंने नहीं किया काम वो तो अज भी थोड़े से भी सवाल उठाउणगे कित्थे दित्तियां नौकरियां कौन कौन ने कट दें फड़ाए मैनू आ यार भेज दो सुखबीर बादल नू यार एक तो होंगे मंदबुद्धि चलो मंदबुद्धि भी तो कोई बुद्धि होंगी है वह तो बंद बुद्धि है बस आ सारा लिस्ट पई है अकाली दल तो कांग्रसियों के पोते पोतियां भी मिल गई मैं एवें झूठ बोल दूंगा अज 37,934 हो गए जी 251 अज ने अज वाले पा के 37,934 हो गए जे मैं फिगर ही दिखाउणी हुंदी मैं 66 कोई होर ऐड कर लैंदा 38,000 कर दिंदा अज मैं क्यों करा मैं जदों मैं दे ही नहीं रहा किसी की लीगल प्रॉब्लम है हाई कोर्टा च केस ने मैं इस करके नियुक्ति पत्र नहीं वंडन आया कि तुसीं मेरी फोटो खिचाओगे मेरे नाल मैं इस करके आया कि तुहाडा सारा कुछ असीं क्लीयर करके हाई कोर्ट चो दे के आया तुसीं जाके कुर्सियां ते बैठो नहीं तो मैं बंड देना कह देना कल 15,000 होर नौकरियां जाओ कचहरियां च कल कोई PIL पा दूगा ये नौकरियां किवें मिल गया चलो जी कचहरियां च थानू मैं बिल्कुल पहला क्लीयर कर रहा कि तुसी कल जॉब दे आप एक ओदा साला है दाच आया वो तड़की वो लग जांदा यार दसो यार तड़की वो मेरी माँ भैन वो गाला कढ़न लग जांदा कित्थों जित्ते आए भाई तू कित्थों भी नहीं ब्लड केड़ा DNA केड़ा जनरल डायर नू 13 अप्रैल 1919 नू कतलेआम तो बाद डिनर कराया सी करें कतलेआम तो बाद एक दिन पहला करा दें मान लें ये भी कह सकते हैं कि सानू की पता सी कल नू आ कारा कर दूगा कारा करन तो बाद आ DNA दसन लगे उन्होंने मैं जिहड़े मैथों पंजाब दा हिसाब मंगदे आ जनरल डायर नू डिनर कराया नॉट ओनली डिनर ये तुहानू पता होना चाहिए नवी पीढ़ी नू दरबार साहब तो सरोपा भी दवाया जनरल डायर नू नॉट ओनली सरोपा माफ करवाया सरोपा देने वाले अकाल तख्त साहब के जथेदार कौन सी जथेदार अरूढ़ सिंह जथेदार अरूढ़ सिंह कौन सी सरदार सिमरनजीत सिंह मान दे सके नाने मेरे को चिट्ठे पे ने ना दे कल्ला ए नहीं फिर अगे वाली दसदा मैं हूँ जिहड़ी हजे तक दसी नहीं मैं कह सी चल कानू कानू पर हुण डूमने च डला मार लेंदे मैं की करा ਉਨੀ ਸੌ 1957 ਜਦੋਂ ਵੋਟਿੰਗ ਹੋਈ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਜੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਫਦ ਅਰਬ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਗਿਆ ਅਰਬ ਮੁਲਕ ਦੇ ਇੱਕ ਰਾਜੇ ਨੇ ਘੋੜੇ ਦਿੱਤੇ ਅਰਬੀ ਨਸਲ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਕਿਉਂਕਿ ਡਿਪਟੀ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਵੀ ਨਾਲ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹ ਮਜੀਠੀਆਂ ਦਾ ਪੁਰਖਾ ਸੀ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ ਉਹ ਡਿਪਟੀ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਸੀ ਫੌਜ ਵਾਸਤੇ ਘੋੜੇ ਦਿੱਤੇ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਘੋੜੇ ਅਰਬੀ ਨਸਲ ਦੇ ਰੇਅਰੈਸਟ ਆਫ ਰੇਅਰ ਨਸਲ ਕਾਇਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਾਨੂੰਨ ਮੁਤਾਬਕ ਉਹ ਘੋੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰਠ ਪਹੁੰਚਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਠ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਫੌਜ ਦੇ ਐਨੀਮਲਸ ਨੇ
कुत्ते ऊंट घोड़े उन्हें ट्रेनिंग होंगी है पहुँचने चाहिए सी पर यह मैं सवाल थोड़े से छड़ रहा हूँ। दो महीनों बाद उस अरबी किंग ने अपनी अंबैसी फोन करके पूछा घोड़े किवें ने वो कहते जी असं तुम्हें दो घंटे बाद दस दें मेरठ जाके मेरठ गए वो कहे इतने तो घोड़े आए ही नहीं जी उन्हें जाके दसता जी इतने घोड़े नहीं आए वो तो परसनल कितने चले गए जी। तो इस गल का नहरू नाल इतराज किया उस किंग ने तो नहरू ने कहा मिस्टर मजीठिया इमीजिएटली रिजाइन कर दे अस्तीफा दे दे। उस वेले राजनीति बहुत ईमानदार होंगी सी 57, 58, 59 दी गल्लां रिजाइन कर घोड़े किधर गए फिर अज जे मेरठ कोई पग वाला बंदा चला जाए ना सरदार उस एनिमल ट्रेनिंग सेंटर लोग पता की कहें घोड़ा चोर आ गए अपनी आ इज्जत बनाई है उन्होंने। हुण मैं अज मीडिया के सामने बिक्रमजीत सिंह मजीठिए 5 तरीक तक का टाइम दिना कि घोड़े कित्थे गए 5 तरीक तक दस दे नहीं फिर 5 नूं मैं दसूँगा फिर आ DNA है आ DNA है भगवंत मान तो साहब मंगते हैं किसे पक्षों तो छड़ दो यार की क्वालिफिकेशन है साड़ा है बस दस ये क्वालिफिकेशन है बस हद है वो सर सर दी उपाधि ली सी उस वेले सर दी उपाधि अंग्रेज सिर्फ अपने पिट्ठू आन देंदे सी कली कली गल पई है सच्चा इतों बोलदा चल 5 तरीक तक जवाब दे दे घोड़े किधर गए मैनू पता घोड़े कितने गए पर मैं वो तो पूछदा भी आप ही मन जाएगा वधिया रहेगा नहीं तड़की बह जाता मेरी माँ ने कन्न च की पाया होया जी ये चुन्नी क्यों लई हुई है जी हद है यार बस यही नहीं चला जाता यार कि सतौज पिंड एक आम घर का मुंडा कुर्सी तक बह गया बस आही नहीं चले जाते ये कुर्सियां साडे वास्ते बनिया सी ये सारे नौकरियां दी जांदा ये तो लटाई जांदा ये तो लोगों लटाई जांदा पंजाब मैं तो लोगों लटाऊंगा लोग टैक्स देंदे ने मैं टैक्स का पैसा तुहानू वापस दूंगा थोड़ी तनखाह के रूप च बिजली के बिलों के रूप च इन्हां नूं होर कोई इन्हां होर कोई दिक्कत नहीं बस यही गल तो है ये यार क्यों बह गया आम घर का मुंडा आके इत्थे होर कोई लेना देना नहीं लोगों ने हराते जनाब सारे ही हराते यार मेरी की औकात है मैं मेरी औकात है कोई लोगों ने किया सारा काम तो लोगों के फतवे तुम मानते क्यों नहीं ना जी अच्छा साले जीजे की आपस नहीं बनती वो 12 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करता वो 2 बजे कर चल ऐ कर दोनों साल जीजे कट्ठे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दिखाओ मान जूंगा मैं क्योंकि घर पंगा पिया पे वो तो होंगे ही है हरेक घरें हूँ भैन वो है भरा नाल जोड़ा तो उभर कर रखे सुखबीर बाल का प्रधान बना सानू पर कुदरत है मैं कहता हूं सी ना कि परमात्मा बादल साहब की उम्र लंबी करे ताकि वह अखी देख के जान अकाली दल का की हाल हो गया मैं हूँ उस बंद लभदा फिर जोड़ा कहें बंदे दे नाल कुछ नहीं जाता मैं उन्होंने सवाल करूँगा क्यों नहीं जाता प्रकाश सिंह बादल अकाली दल लैता गया नाली गया खाता मैं कम एक कि वोट पै जे मैं कह दूंगा मैं नहीं कहना मैनू पाओ भाई तुसी दसो ना आ कुड़ी कहीं सी ओना ने आए नहीं किया इन्हों ने आए नहीं किया ओना इन्ना कौन सी यही सी 25 साल तो यही सी खैर उन्हां दी आत्मा नूं शांति बख्शे परमात्मा कहिंदे भी तुरगियां दी कोई निंदा नहीं करदे सानू इन्ने कु तां सिखाए ने साडे बजुर्गां ने एटिकेट्स पर इदां भी नहीं इन्ना भी नहीं चल सकदे असीं कि तुसीं हर रोज़ उठ के कोई बिना वजह तो कोई गल
नौकरियां देती क्यों देती कि किहड़े डिपार्टमेंट देती कितों दोगे तनखा तुसी की लेना भी इस गल तो असी देवे तनखा असी देवे बिजली के बिल जीरो असी बनावे स्कूल ऑफ एमीनेंस असी खोलेंगे आम आदमी क्लीनिक असी करावे तीर्थ यात्रा तुसी की लेना जो थोनू करना ही नहीं आता काम तुसी अपने होटल ढाबे की गल करो उन्हों की बारी आ रही है आने वाले दिन थानू होर खुशखबरियां मिलनगियां नवे साल च कि जिहड़ियां तुहाडा खून तुहाडा एक एक पैसा टैक्स का तुहाडे मां प्यो का तुहाडा बजुर्गों का एक पैसा लुट के जिहड़ियां इन्हां ने जायदादां बनाईआं ने अटैच करके पब्लिक नूं देवांगे वापस नहीं तो फिर कादे मुख्यमंत्री बने फिर आए गए कड़ी गल है कुछ तो कर जाइए ना फिर जनरेशन वास्ते कुछ तो नवा करिए ना फिर लोगों वास्ते मैं जब से चला हूं नजर मंजिल पे है इन आंखों ने कभी मील का पत्थर नहीं देखा मील दे पत्थर नहीं देखते असी तो सीधी मंजिल है रंगला पंजाब तो जिस तरह तुसी आज बोले हो मैंने बहुत चंगे लगे आज मेरे दिल नूं तसल्ली है खुल के नींद आऊगी कि शुक्र है मेरे पंजाब दे तियां पुत खुश ने जाके करें जाओगे मामे फुफड़ भूआ भतीजे आउणगे ते नौकरियां दी खुशी बनाओगे मेरे लिए सब तो वड्डी गल है वोटां वोटां ये वो कुछ नहीं हुंदा जी परमात्मा जे किसे कुर्सी ते बिठा दिंदा है कोई परमात्मा तुहानूं कोई दात बख्श दिंदा है ता शुकराना करया करो लांबे ना दिया करो एदू वड्डा मैं कौन हो सकदा जी शुकराने देण वाला परमात्मा एड्डी वड्डी दात बख्शती लोकां दी सेवा करन दी बस परमात्मा अगे ही अरदास है दो टाइम समत बख्शी बल बख्शी पेन चलदा रहे लोकां दे चुल्हे बलदे रहन रोशनियां ते विद्या दे चिराग बलदे रहन बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद मुख्यमंत्री जी तुसी बहुत ही प्रेरणामई शब्दों राही अपने विचार सांझे कीते ने आस है कि अज नियुक्ति पत्र हासिल करने वाले नौजवान तुहाडे विचारां तों सीध लैणगे ते सूबे की तरक्की च अपना वडमुला योगदान पाउणगे हुण नियुक्ति पत्र वंडे जाणगे मुख मेहमान जी नूं बेनती है कि उह नियुक्ति पत्र वंडण की कृपालता करन सारे कैबिनेट मंत्री साहिबान नूं वी बेनती है विभागों के सीनियर अधिकारी उन्होंने भी बेनती है कृपा करके डाइस ते आ जाण सब तो पहला रेवेन्यू डिपार्टमेंट हरनूर कौर लाइनअप हो जाओ जी कृपा करके हरनूर कौर चरणप्रीत सिंह बेअंत सिंह चरणप्रीत सिंह बेअंत सिंह रवनीत कौर पंसप्रीत ये तो बाद हायर एजुकेशन दीक्षा शर्मा जतेंद्र राहुल सिमरन हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट तो दीक्षा शर्मा दीक्षा शर्मा जितेंद्र सिंह राहुल सिमरन सिमरन प्रीतेंद्र कौर ये तो बाद PSPCL बघेल सिंह हरप्रीत सिंह प्रभप्रीत PSPCL तो बघेल सिंह हरप्रीत सिंह
प्रभप्रीत सिंह, सुलेंदर सिंह जसवीर सिंह, इन्हों तो बाद लोकल गवर्नमेंट मनदीप भारद्वाज, लाइन अप हो जाओ जी कृपा करके, मनदीप भारद्वाज, हरप्रीत कौर, जगसीर सिंह, लोकल गवर्नमेंट मनदीप भारद्वाज, हरप्रीत कौर, जगसीर सिंह, जगसीर सिंह, इन्हां तो बाद नव कबलप्रीत सिंह, दीपक सिंह, अमरप्रीत सिंह, रजविंदर कौर, रजविंदर कौर करणदीप पट्टी, हितेश्वर बैंस, नेहा सबरवाल, राहुल, रजनीश, इन्हां तो बाद पंजाब पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड हरजिंदर कुमार, सिमालक्षा, गुरप्रीत सिंह, लवलीन कौर, नम्रता राणी, सब तो आखिर दे विच खेड विभाग अनीशा राणी, लखविंदर सिंह, सुरेखा, सुरेखा, रमनदीप कौर, सिमरनजीत नेड़े आजो जी, सुरेखा, रमनदीप, सिमरनजीत कौर, सर लास्ट दे विच रुपिंदर कौर, रुपिंदर सिंह,
रमनदीप बहुत बहुत